हेलो फ्रेंड्स आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है ट्रांसफॉर्मर से हमिंग साउंड क्यों आता है। ये जब भी हम किसी ट्रांसफॉर्मर को देखते हैं तो उसके पास से आवाजें क्यों आती है, इसके पीछे क्या रीजन होता है, सब कुछ हम काफी आसानी से सीखने वाले हैं। तो आप वीडियो को केयरफुली वॉच कीजिए क्योंकि इस टॉपिक से रिलेटेड आपके जितने भी डाउट होने वाले हैं सब कुछ आज के इस वीडियो को वॉच करने के बाद क्लियर हो गए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम रीजन समझ लेते हैं, ट्रांसफॉर्मर से जो हमिंग साउंड आता है उसके पीछे क्या रीजन होता है। तो बेसिकली जो ट्रांसफॉर्मर के पास से जो हमिंग साउंड आता है उसका जो मेन रीजन होता है वो होता है मैग्नेटोस्ट्रिक्शन के कारण। अभी मैग्नेटोस्ट्रिक्शन क्या होता है, किस तरह वर्क करता है, यह भी हम आज के स्टूडियो में सीखने वाले हैं। चलिए उस वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम थोड़ा बेसिक कवर कर लेते हैं ताकि हमें अच्छे से सब कुछ समझ में आ सके। बेसिकली जैसा हम जानते हैं किसी भी कंडक्टर से यदि हम कोई करंट फ्लो करते हैं तो करंट फ्लो करने से क्या होता है, उसके आसपास क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है, जैसा कि हम जानते हैं। चलिए काफी बेसिक था। अब हम थोड़ा ट्रांसफॉर्मर का बेसिक समझ लेते हैं। ये हमारे पास एक स्टेप डाउन ट्रांसफॉर्मर है जो कि 11 kV टू 440 वोल्ट हमें कन्वर्ट करके दे रहा है। इसमें क्या होता है, ये प्राइमरी वाइंडिंग होती है, यह सेकेंडरी वाइंडिंग होती है और ये क्या होती है, लैमिनेटेड कोर होती है। बेसिकली हम इसे कोर भी कह सकते हैं। चलिए अब ट्रांसफॉर्मर का वर्किंग क्या होता है। जब भी इसकी प्राइमरी वाइंडिंग के सिरों पे वोल्टेज को अप्लाई किया जाता है तो इसकी प्राइमरी वाइंडिंग में करंट फ्लो होने लगता है। करंट फ्लो होने से क्या होता है, इसमें फ्लक्स जनरेट होता है। देखिए फ्लक्स जनरेट हुआ। अब चूंकि ये जो फ्लक्स है इसमें एसी सप्लाई फ्लो हो रही है तो एसी क्या होती है, कंटिन्यू चेंज होती रहती है। चेंज होने के कारण क्या होता है, जो फ्लक्स होता है वो अल्टरनेटिव होता है। अल्टरनेटिव होने के कारण क्या होता है, इसमें ईएमएफ जनरेट होता है और ईएमएफ के कारण जो प्राइमरी वाइंडिंग में जो करंट था वो सेकेंडरी वाइंडिंग में म्यूचुअल इंडक्शन के कारण फ्लो होने लगता है। ये बेसिकली क्या होता है, ट्रांसफॉर्मर का बेसिक वर्किंग प्रिंसिपल होता है। दैट मीन्स वोल्टेज प्रोड्यूस, करंट फ्लो, फ्लक्स क्या होता है, चेंज होता रहता है, जिससे क्या होता है, ईएमएफ प्रोड्यूस होता है और म्यूचुअल इंडक्शन के कारण करंट फ्लो होने लगता है। चलिए बेसिक था जस्ट। अब हम क्या समझते हैं, जो कोर होती है, ये कोर क्या होती है, लैमिनेटेड कोर होती है। दैट मीन्स क्या होता है, ये फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की बनाई जाती है जो कि ई शेप में भी हो सकती है, आई शेप में भी हो सकती है और टी शेप में भी हो सकती है। कई तरह के शेप में जो होती है कोर होती है। अब ये जो कोर बनाई जाती है क्या होती है, लैमिनेटेड करके बनाई जाती है। लैमिनेटेड दैट मीन्स एक के ऊपर एक रखकर इस तरह इसे बनाया जाता है। दैट मीन्स एक के ऊपर एक कोर रखकर इसे बनाया जाता है। तो ऐसा क्यों करते हैं, इसे हम ठोस क्यों नहीं बनाते, तो इसके पीछे रीजन ये होता है ईडी लॉसेस को कम करने के लिए, ईडी करंट लॉसेस को कम करने के लिए। बेसिकली यदि हम इसे ठोस बना देंगे तो वहां पे ईडी करंट लॉसेस ज्यादा होगी और ये काफी ज्यादा हीटअप हो जाएगी, इसीलिए हम इसे लैमिनेटेड करके बनाते हैं। अब जब कोर को लैमिनेटेड किया जाता है तो काफी उसे एफिशिएंट मशीनों से लैमिनेटेड किया जाता है। फिर भी जो जब इसे लेमिनेटेड करते थे 100% लेमिनेटेड नहीं होती है, इसके बीच कुछ ना कुछ गैप रही जाती है, भले 1% या 0.001%, कुछ ना कुछ इसमें क्या होती है, जो होती है एयर गैप रह जाती है। पूरी तरह से लेमिनेटेड नहीं होती और उसके बीच में एयर गैप रह जाती है। इस एयर गैप रह जाने के कारण क्या होता है, चूंकि हमारे ट्रांसफॉर्मर 11 kV की लाइन फ्लो हो रही है, दैट मीन्स काफी हाई अमाउंट ऑफ करंट इससे फ्लो हो रहा है। हाई अमाउंट ऑफ करंट फ्लो होगा तो इसमें क्या होगा, जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगी वो काफी हाई लेवल की बनेगी। अब मैग्नेटिक फील्ड काफी हैवी बनेगी। अब इसमें यदि थोड़ा सा भी इसकी कोर में यदि क्या होगा, एयर गैप होगा, तो एयर गैप होने के कारण वहां पे साउंड प्रोड्यूस होगा। तो बेसिकली यदि हम देखिए तो ट्रांसफॉर्मर जो हमिंग की नॉइज होती है वो इस एयर गैप के कारण होती है। अब यदि हम इसे और थोड़ा अच्छे से समझे, मैग्नेटोस्ट्रक्शन इफेक्ट क्या होता है और किस तरह मैग्नेटोस्ट्रक्शन इफेक्ट के कारण होती है, तो नॉर्मली यदि आपसे कोई पूछते तो आपको एयर गैप बता देना होगा कि जो ट्रांसफॉर्मर की जो कोर होती है उसमें जो एयर गैप होती है उसके कारण साउंड आता है। अब ये कैसे आता है, मैग्नेटोस्ट्रक्शन इफेक्ट क्या होता है, चलिए हम समझ लेते हैं। सपोज ये हमारे ट्रांसफॉर्मर की कोई कोर है और इस कोर को हम क्या करते हैं, सपोज कोई भी जो कोर बनाई जाती है बेसिकली फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की बनाई जाती है। दैट मीन्स इसमें आयरन, कोबाल्ट, निकल कुछ भी हो सकता है जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की बनाई जाती है। अब क्या होता है, यह कोर को क्या दिया, हम दो मैग्नेटिक, किसी भी कंडक्टर को यदि हम दो मैग्नेटिक फील्ड के बीच में रखते हैं, मैग्नेटिक फील्ड कैसे, देखिए प्राइमरी वाइंडिंग में करंट, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड, सेकेंडरी वाइंडिंग में करंट, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड, बीच में क्या रखी है, कोर रखी है। अब कोर होने के कारण यह वाली जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो, ये मैग्नेटिक फील्ड इस कोर को अपनी ओर खींचेगी, ये वाली जो मैग्नेटिक फील्ड होगी इस कोर को अपनी ओर खींचेगी। अब दैट मीन्स कोर क्या होगी, कोर पे इस तरफ भी फोर्स लगेगा, इस तरफ से भी फोर्स लगेगा। उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, इसे बचाने के लिए जो कोर होती है उसे हम फिक्स्ड कर देते हैं। दैट मीन्स जो लेमिनेटेड कोर होती है उसे हम फिक्स्ड कर देते हैं। अब कुछ भी हो, कितनी भी हैवी मैग्नेटिक फील्ड हो, तो हमारी कोर ने नहीं हिलना चाहिए, इसलिए हम यहाँ पे इसे फिक्स्ड कर देते हैं। इसे फिक्स करने से काफी हाई अमाउंट ऑफ जो मैग्नेटिक फील्ड होती है
वैसे काफी जोर से, काफी ताकत से इसे खींचने की कोशिश करते हैं, इस पर काफी ज्यादा फोर्स लगाती है और ये जो एयर गैप रह जाती है, इस एयर गैप के कारण यहाँ पे फिर साउंड प्रोड्यूस होने लगता है। क्योंकि कोर तो हिल नहीं सकती, कोर तो फिक्स्ड हो चुकी है, तो जो थोड़ी बहुत एयर गैप रह गई है, उस एयर गैप के कारण, इस फोर्स के कारण जो फोर्स लगता है, उसके कारण जो एयर गैप होती है उसमें थोड़ी थोड़ी हमें नॉइज सुनाई देने लगती है। तो यही कारण होता है कि जो ट्रांसफॉर्मर होता है उससे हमें जो आवाज हमिंग की साउंड सुनाई देता है। बेसिकली यदि आपसे कोई पूछता है तो आपको एयर गैप बताना है कि एयर गैप के कारण होता है, या मैग्नेटोस्ट्रक्शन इफेक्ट कोई बताता है तो आप इस तरह से मैग्नेटोस्ट्रक्शन इफेक्ट समझा भी सकते हैं कि क्या होता है, जो कोर होती है उसके ऊपर दोनों तरफ से मैग्नेटिक फील्ड का फोर्स आता है, जिसके कारण हमारे कोर को हम फिक्स्ड कर देते हैं। फिक्स्ड होने से क्या होता है, उस पर काफी ज्यादा फोर्स पड़ता है, जिसके कारण हमारी कोर में जो होता है नॉइस आने लगती है एयर गैप के कारण। सो आई होप आपको वीडियो में जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हुआ हो। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन जरूर प्रेस कीजिए और आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर ले। सो आज के लिए इतना ही।